नमस्कार दर्शक बंधु मु प्रशांत आपण पुणी स्वागत करुच्ची नंबर 1 फार्मिंग चैनल ई फार्मिंग ओडिशा को। दर्शक बंधु आज आम आसी पहुँचीचु ढेंकानाल डिस्ट्रिक्ट रे जोटी गोटे डेयरी फार्म कवर करूँ आम बा जो डेयरी फार्म जो भाई जनक कर सी केबेठू आरंभ कले केते एकर एरिया फार्म समस्त बरणी आम जानू तेज संपूर्ण बरणी जानापी आप भिडियो टी प्रथम शेष पर्यटन देखता तेज दर्शक बंधु आ डेरी नक सीधा चलू जा टपिक उपरको। तेबे दर्शक बंधु आम सहित जड़े युव चाषी अच्छा ढेंकानाल डिस्ट्रिक्ट भाई नमस्कार आपन को आमर ई फार्मिंग ओडिशा यूट्यूब चैनल को स्वागत करुच्ची आपन परिचय टी आम दर्शक मान दिंतु। सर मो ना हूँ अविनाश नायक मो बापा ना हूँ विजय कुमार नायक घर है गाँ है गजमरा बट घर महिषापाट ढेंकानाल टाउन बाईपास उपर घर रोचे देन मोर फार्म हूँ लंबोदरपुर रे। अच्छा आमर भंवरा नाली अवस्थित लंबोदरपुर एरिया रे मोर फार्म रोचे फिलहाल तो मुझे सिविल इंजीनियरिंग जॉब करी मो पढ़ा कंप्लीट कर सारा 2015 पर मुझे 2 वर्ष सिविल इंजीनियर जॉब कली देन तापर मो जॉब रू सैटिस्फैक्शन न हो मुझे देन क्विट कली मो जॉब को क्विट कला पर मो नेटवर्क मार्केटिंग आमर सेपसॉप बोली गोटे कंपनी अच्छी से मु जॉइन कली 3 to 4 इयर्स से काम कला पर किछटा सक्सेस पाई थी। अच्छा बाकी से भी किसी प्रॉब्लम मुझे फेस कली मुझे क्विट कला पर देन मो निजे निजर किसी गोटे यूनिट खोली निजे निजर किसी गोटे करने चाहिए देन मु डिसाइड कली यूट्यूब देखिली सब जिन को मैनेज कर जिनसा देखला पर मुझे डिसाइड कली नहीं मुझे निजर एत बड़ फार्म हाउस पड़ी तो मुझे नहीं किसी इम्प्लीमेंट करी जोटा कि मुझे जिन लगे माइंड सेटअप कली नहीं आमर ढेंकानाल देखिली लोक माने प्योरली जिनसा क्षीर पाऊना सो सर मुझे डिसाइड कली कि माने लोक प्योरली क्षीर देवी कहीं देखो सर प्रत्येक जगह मुझे देखी प्रत्येक टाइम मुझे देखुची क्षीर में किसी ना कि भेजाल कर घोटाला कर मिक्स कर बट मुझे गोटे माइंड सेटअप कली लोक गोटे प्योर क्षीर देवी लोक गोटे प्योर जिनस लोक पाखे पहुँचेबी तो से जिनटा माइंड सेटअप करके बस मुझे आरंभ कली सर 2टी गाई बापांकर बहुत सहानुभूति माँ बहुत सहानुभूति मो बिजनेस को आरंभ कली मत बापा कहले तू ना तू ये सब सेक्टर में बिल्कुल भी नुह बट मुझे कहली आई विल ट्राई इट मुझे ट्राई करी देन तापर जहाँ होची देखिबा तो 2टी गाई आरंभ कली आज फाइनाली आपण मान समस्त आशीर्वाद रही मो पाखे 50 एभव गाई अच्छी 50 एभव गाई रही आगक मुझे छेली फार्म भी मोर देखी देन सर गाई मोर नसल रोचती हरियाणा रोचती सिंधी रोचती देन तापर मोर जर्सी रोचती बेसिक मोर 2-3टी गाई मोर अच्छी एचएफ रोचती तो आउ किसी कथा जानिया पई चाहिबी आपण जो फार्म सेटअप करिसेंती आपण केते एकर एरिया अछि एठी सर देखंतु मोर एटा होची 30 एकर्स एरिया 30 एकर्स एरिया एभव रे मोर सब जको वर्क हेछि तो ए जो 30 एकर एरिया भितर आपण तो डेयरी फार्म करिसेंती 50+ गाई रखी तो आउ कोन 60+ गाई मोर अच्छा बट किंतु सेतरु किछटा गाई मोर मु एबे सेल कर देछि किछटा भलो नसल्स रे गाई मु अच्छा किने माने आसी अच्छा गाई तो अछंती बाछुरी भी अछंती सब गाई बाछुरी मिसी कि सर्वमोट केतेटी सर्वमोट सर एबे फिलहाल तो हेइ जिवो 100 रु 110 हेइ जिवो सर अच्छा काई आमे भी देखुतलु आपनकर बाछुरी संख्या बहुत अछंती जोटा कि आमे अन्य डेयरी फार्म जाइछु सेठी बाछुरी देखिया पई एक्चुअली बाछुरी होइतले भी रखी छी कि ता भीतर जते कि मेल बाछुरी रही गले ताकू तो सर बेसिकली माने केही ताको किनिया भी चाहू नाथि ताको माने हम फ्री रे भी दे देबे चाहले भी दो नाथि तो बाछुरी सर म इतले रखी छी देखो सर मशीन मोर मशीन भी लागि छी सर मोर माने क्षीर दुनिया पे मशीन लागि छी ता सते गोवाला भी अछंती मोर बट किंतु म मशीन रखिया पर भी बाछुरी में यूज करू छी कारण मशीनरी यूज जो मान करन से बाछुरी यूज करन नहीं किंतु मु बेसिकली बाछुरी यूज करू छी कारण बाछुरी प्रथमे पीवा दरकार क्षीर देन तापर हमें जेमिति गोवाला क्षीर दउछि सेमति मु मिल्क को मशीन लगी प्रोसीजर यूज करूछि ता लागि मु बाछुरी रखी छी एटा तो बहुत भलो जिंस रे जे आपण नेचुरल प्रोसेस गुटे आपनै चंदी काहे कि ना अन्य डेयरी फार्म बा किछि चासी भाई मध्ये अछंती बाछुरी यूज करंती नाही तांकर बाछुरी बहुत शीघ्र भी मरि जाय किछि भी ताका डिजीज बाहर जाय किछि भी ताका प्रॉब्लम आसे बट सर मु बाछुरी भीतर फीमेल बाछुरी जति की रखी छी फीमेल काल्फ जति की रखी छी मु आपन देखैबी सर मु ताको प्रोसीजर ब्रीड हिसाब रे करूछि मु ताको धीरे धीरे ब्रीडिंग की करूछि आमे देखुतु सेपट साइड रे आपन जो छडा अछंती पूरा लास्ट जो छडा बहुत सुंदर क्वालिटी रो सर मु ताको सर तयारी करूछि काहे कि ना सर देखंतु बाछुरी आमे गाई जो किनुचे कोडु किनुचे बेसिकली आमे गाई किनुचे माने बाहर देगी भलो भलो क्वालिटी रो गाई किनुचे से कौटू किणुच कहीं किणुच कि आम फार्म को भल क्वालिटी गाई आसला भल क्वालिटी भल क्वांटिटी क्षीर बाहर तो से सेम जिनसा मुझे कहीं ब्रीडिंग न करी जदि मो पाखे भल क्वालिटी फिमेल बाछुरी बाहर
तो मुझे रखिकी भल से मुझे ट्रिटमेंट करनेली तो देन मो पाखे आजिका रेट में मुझे बाहर किणुची से सेम प्राइस रे मो खाद्य खर्च सब जाकि मो पाखे मोर माने आटमोस्फियर को लेकिन जो बाछुरी बाहर से बाछुरीटा मो पाखे रहीगला आ जो भल क्वालिटी बाछुरीटा बाहर तेबे जो फार्म आप सेटअप करले सेट बाबद केते कोन खर्च होइतिला सर लगभग मोर खर्च अराउंडिंग हो जाइए 1 करोड़ माने ऑलमोस्ट 1 करोड़ खर्च हो जाइए माने टोटल खाली नुह जे गाई पे मोर गाई छेली विथ मोर फिशिंग फार्म टोटल 3टा को लेकी मोर माने देखिया पे गले टोटल 30 एकर एरिया रे आपण गोटे कोटी प्लस खर्च कर साले रिटर्न केमती आसी रिटर्न ऊपर मैं आपको कहबी एबे तो मो रिटर्न को भी देखो नहीं हाँ रिटर्न मोर जति की मिल्क बाहरुची ऑलमोस्ट मोर पर डे 300 टू 350 लीटर्स पर डे बाहरुची मोर कवर करूची तो सेटा मोर सर मार्केट को मोर पळै जाउची मार्केट में मोर 3टा जगह काउंटर निजर ओन मोर 3टा जगह काउंटर रहिची तो से जगह मोर ऑलमोस्ट सकाळे मॉर्निंग रे मोर 160 रु 170 लीटर भले क्षीर बाहरुची इवनिंग रे मोर 100 मतलब 40-150 एवं मोर क्षीर बाहरी जाउची तो रेट केते रहू सर रेट मोर 50 रुपीज रखछि लीटर अच्छा तो सर मु एक्चुअली फास्ट बटल रे दोथली एबे मु कोन करछि प्रोसेसिंग किछि सर देखै दे परिबे प्रोसेसिंग मोर मु माने पाउच मशीन रे करनै छी से पाउच मशीन रे मु ताको एबे हाफ लीटर वाला सब करी कि मु ताको बस जो गाई धुआ जाउची आपण विशेष करी कोथरे दुचंती माने मशीन रे ना देखो किछटा मोर गोवाला भी रछंती मोर 3टी गोवाला इठी अछंती ताको सहित लेबर भी मोर 2टा अछंती तो सर मोर गाई मशीन में भी दुहा होचंती किछटा गाई हाथ रे दुहा होचंती माने जो माने मशीन समस्त लगेबा निहारी दरकार मु कहि सर कहीं ना मशीन लगेला पर आमे फार्मर्स माने आमे एक्चुअली हल्का बहुत हो जाउछ किंतु मु देखली जे गोवाला भी निहादी रहला दरकार कारण मशीन में दुही सरला पर निहादी 50 ग्राम 100 ग्राम 200 ग्राम 300 ग्राम क्षीर रही जाउछ इनिशियल स्टेज रे नुआ नुआ जेतले से माने अडप्ट करूचंती त मशीन को सेते बेले से माने किछटा जो क्षीर रहउची सेरा गोवाला काढुचंती ता बाद भी गोवाला रहिले बाकी अलग अलग काम भी सब रहउची ताकर तो सेते लगे मशीन विथ गोवाला दीटा को मोर कवर अप तेबे आउ किछि कथा रहउची जे धरंतु क्षीर बिक्री बटा सर बा जो प्रथम आपण जते स्टार्ट करिले सेते बेले बिक्री हठात हेई नथिबो सर बा आपण को बहुत लोक खोजिया पई पड़थिबो किए किनिबे तो से सब जिनस केते असुविधार सम्मुखीन होइछ सर देखो स्टार्टिंग जते मु सेल कली मु 7.5 लीटर क्षीर ने भी जाइतली 4 घंटा पर भी मु 2 लीटर क्षीर भी सेल करि पार नथली 2 लीटर क्षीर सेल कला पर 5 लीटर की 5.5 लीटर क्षीर बळी गला आनिला पर मांगर एतिकी माने हेल्प थिला मो प्रति कि मु तो किछि जानि नथली पनीर केमति बना जाय छेना केमति करा जाय तार खुआ केमति बाहर करा जाय बट मांगर किछि आइडिया थाए अच्छा तो से आइडिया को लेई कि मां जते बनेबा आरंभ कले मु ताको बसिक देखिला पर से जो पनीर बाहरला फास्ट तो न्यूली निजे घरे यूज कर नथुलु देन तापर गले ह्यूज रिक्वायरमेंट रे बळिला मु ताको कोन करे मार्केट रे जाई ताको जो माने को मु क्षीर सेल करथुली से माने को मु ये कली ता धीरे धीरे बहुत कष्ट तो हेइतिला बट लोक को ट्रस्ट आनिबार थिला जे एक्चुअली आपन पई बहुत बेहतरीन भलो जिंस दउछ निश्चित काहे सेमिति हेइ नथिले भलो जिंस दउ नथिले 2 लीटर क्षीर जो जगह रे आपन बिक्री कर पार नथिले से मार्केट रे आपन बर्तन 350 लीटर पर डे बिक्री करछंती तेनु सेति पई तो बहुत बहुत कांग्रेचुलेशन आपन को तापरे हमरो जो माने नुवा करी आरंभ करिया पई चाहउछन जो भाई माने आपन जेहेतु 2टी गायरु स्टार्ट करथिले 7.5 लीटर क्षीर प्रथम नै कि मार्केट को जाइथिले 2 लीटर सहित बिक्री करि पारथिले बहुत छोट जिंस रे आपन आरंभ करी बहुत बड़ सक्सेस आड़को जाउछंती जो माने नुआ करी आरंभ करिवे बहुत पाठ साठ पढिछंती भाई माने बा चाकरी रे आजिकली बहुत समस्या भी होउची तो निजे जदि आत्मनिर्भरशील होबा पई चाहिबे जणे भाई बा जेकोसी व्यक्ति जनक तो तांको आपण कोन मेसेज देबे केतिकिरु आरंभ करिवा दरकार बा आपणकर कोन तांको मेसेज रहइबो सर देखो मो तरफ मेसेज एया रहिबो कि मोर सब भाई मानन को मेसेज एया रहिबो कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो मोर जेंटी देखो मोर ज्ञान नथिला गाई ऊपर कौन नॉलेज मोर नाला कि कौन छेली मोर नॉलेज नाला बट किंतु छोट बेले आम देखी आम घरे गोटे 2टा गाई सब रही है माने बापा सब गाई प्रति बहुत वीकनेस था बापा डैडी तो से छोट बेलू बहुत आम देखीचु गाई को स्नेह सभा ये सब जिन करती तो नॉलेज को लेकिन इम्प्लीमेंट कली से मो प्लस पॉइंट था नॉलेज को लेकिन जेहेतु मुझे इम्प्लीमेंट कली आज जोड़े गाई बापा जहाँ शिखी 50टा गाई से रोग से सेम जिन रोचे तो बापा इम्प्लीमेंट को लेकिन मुझे एक्सरसाइज माने मोर एक्सरसाइज करनेली बट किंतु सर मु अन्य मानक कहबी मेसेज देबी जे आपण माने प्रथम गोटी कि 2टी गाई रखंतु
तार प्रथम डिजीज जानतु निश्चित। तार प्रथम तार रोग बाग सब जानतु शिखतु तार ट्रीटमेंट केमती करा जाय जानतु देन तापर ताकू मिल्क को केमती प्रोडक्शन करा जिवो ताकू केमती बिक्री करा जिवो जदी मिल्क बळी जाउची तार बाय प्रोडक्ट कोन कोन करा जिवो ये सब जिंस को शिखि जानतु देन तापर सर नेक्स्ट आमे प्रोसेसिंग को केमती बढ़ेबा सेटा तापर ताको ऊपर निज ऊपर डिपेंड करू निश्चित तेबे फिलहाल तो सर काले राति रे मोर लगभग 20 ରୁ 25 लिटर क्षीर बळी जायथिला तो मु ताकू एबे रिसेंट पनीर बनै की ही सर मासुची तो जो पनीर बनाउछन बा जे कोनसी मिल्क प्रोडक्ट आपण बनाउछंती ता कोन सब समय माने भल भाबरे सेल हे जाउछ। हां सर देखो सर गोटे जिंस सेम मेन जिंस हला जे प्योर जिंस जो माने प्यूरिटी को जानिचंती नेचुरली से माने रिसीव करूछंती निश्चित हम समस्त जानते हैं मार्केट रे केते हाइजीनिक प्रोडक्ट अछि केते माने मिक्स प्रोडक्ट अछि हम बहुत भल भाबरे जानिचे किंतु लोक जानिला पर भी लोक ताको रिसीव करू एबे रिसेंट आपण जानिथिबे सुनिथिबे न्यूज रे देखौतला जे कटक रे हमर जो धरा पड़ला पनीर जो बनाउथिले बोली बट किंतु सर हमें एते बेहतरीन पनीर बनेला पर भी लोक रिसीव करू नाहंती बट जो माने जानिछि बेसिकली भगवान को दयारू मो पाखरु निश्चित भाव में कहीं जदि आप प्योर जिनस दे न था 50 टंकार पर लिटर क्षीर के सेल हो न था तेज भाई आमर ई फार्मिंग ओडिशा टीम तरफ प्रभु जगन्नाथ पाखे प्रार्थना रहा जो जिनस को एते भल से आगो को नौचंती से जिनस बहुत आगो को जातु एवं बहुत ना करंतु आपण बहुत गुडे इनफॉरमेशन आम दर्शक मानक देले सेति आपण बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार। नमस्कार सर। दर्शक बंधु आशा करछु आज जो भिडियोटी आपन को गाई पालन बाबद किसी नुआ जिनस जानिया मिलथिबो जदि हमर भिडियोटी आपन भल लागि थाए ताले भिडियोटी को लाइक करंतु एवं सांग मानक सहित शेयर करंतु। आज पई समय हे गलानी पुणी देखा आउ एक सुंदर वीडियो सहित सेतरे जाय रहूछि नमस्कार जय जगन्नाथ।